नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर 2022 का वैकेंसी जो इस मंथ सितंबर 2022 में सीआईएसएफ 418 पद लेकर आया है। तो आप जो मेरा पिछला वीडियो देखे उसमें मैं बताया हूँ क्या जो अंतिम वर्षों 2011, 2013, 2015, 2019 में जो सीआईएसएफ ने वैकेंसी लाया था उसको पूरा करने में सीआईएसएफ को कितना वक्त लगा, कितना पद के साथ आया था, ये पूरा डिटेल्स बताया गया। नॉर्मली आप उस वीडियो को देखने से आपको पता चल जाएगा कि एक वैकेंसी जब सीआईएसएफ में आती है तो 1 से 1.5 साल नॉर्मली उस वैकेंसी को पूरा करने में समय लगता है, क्योंकि जो प्रोसेस है पहले आप फॉर्म भरेंगे, फिर आपका कॉल ऑफ लेटर आएगा, फिजिकल टेस्ट के लिए जाएंगे, उसके बाद आप रिटन एग्जामिनेशन देंगे, उसमें पास हो जाने के बाद आप टाइपिंग टेस्ट देंगे, टाइपिंग टेस्ट में पास होने के बाद आपका फाइनल मेरिट आएगा। फाइनल मेरिट में अगर आप पास हो जाते हैं तो फिर आप मेडिकल के लिए जाइए, फिर आपका फाइनल मेडिकल पास हो जाने के बाद आपके घर पे ज्वाइनिंग लेटर, जो कॉल ऑफ लेटर सीआईएसएफ के द्वारा जारी होता है वो आएगा। फिर आप ट्रेनिंग के लिए सीआईएसएफ का बताया हुआ जो आरटीसी या ट्रेनिंग सेंटर है वहाँ जाना है। ये सारा प्रोसेस 1 से 1.5 साल में पूरा कर लेता। आज हम देखेंगे कि आप इस फॉर्म को भरने के एलिजिबल हैं या नहीं। तो इसमें जो सबसे पहला है आप उसको देखिए, उम्र। क्या आपको इस वैकेंसी को भरने के लिए क्या उम्र होना चाहिए? उम्र जो सीआईएसएफ के द्वारा निर्धारित किया गया है वो कम से कम आपका 18 वर्ष होना है। वो भी जिस दिन इस वैकेंसी को भरने का जो अंतिम तिथि है 25 अक्टूबर 2022 तक आपका 18 वर्ष पूरा होना चाहिए मिनिमम, कम से कम। और जो अधिकतम उम्र है वो 25 ईयर्स का होना है, तभी आप इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। इसमें आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जो जनरल कैटेगरी है, जो अनरिजर्व कैटेगरी है, उनके लिए जो एज क्राइटेरिया रखा गया है वो 25 ईयर्स होना चाहिए। साथ में जो ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 3 वर्ष का छूट है। आप जो ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं वो 28 ईयर्स तक उम्र होने तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और जो सबसे अंतिम है, जो SC ST कैंडिडेट, उनके लिए 5 वर्ष का छूट है। तो आप 30 ईयर्स तक उस फॉर्म को भर सकते हैं, 30 ईयर्स तक आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। ये उम्र का जो क्राइटेरिया है ये आप जब नोटिफिकेशन देखेंगे आप उसमें बिल्कुल देख सकते हैं। और अगर आप कंफर्म करना चाहते हैं क्या ये क्या सही है या गलत है तो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ज़रूर देखें और उससे अपने आप को संतुष्ट करें। जो दूसरा है क्वालिफ़िकेशन, आपका क्या क्वालिफ़िकेशन होना चाहिए? तो इसमें आपको जो कम से कम इंटर पास होना है, इंटरमीडिएट पास होना है, साथ में सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट 10+2, अगर आप इंटर हैं नहीं तो फिर 10+2 पास होना है, वो भी एक मान्यता प्राप्त बोर्ड और यूनिवर्सिटी के द्वारा। और आप साथ में जो इक्विवेलेंट लिखा हुआ देख रहे हैं ये सबसे इम्पोर्टेंट है। मैं यही बताना चाहता हूँ कि ज़्यादातर लड़के जो 10+2 या इंटरमीडिएट नहीं किए रहते तो वो डिप्लोमा करते हैं, अपने 10th के बाद कोई डिप्लोमा कर लेता है तो वो उसमें लिखा रहता है कि वो जो डिप्लोमा है वो 12th के इंटर के इक्विवेलेंट होता है। लेकिन आप भर सकते हैं, बट आप जिस यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा किए वो यूनिवर्सिटी वो स्टेट में, जिस स्टेट में होता है, आप वहाँ से एक सर्टिफिकेट जारी होता है क्या वो आप जो आपका डिप्लोमा आपने किया है वो 10+2 इंटर के इक्विवेलेंट है या नहीं, कि वो सर्टिफाइड करके उस यूनिवर्सिटी कॉलेज के द्वारा दिया जाता है। ये आप कंफर्म करें। अगर आपके पास ऐसा सर्टिफिकेट है तो आप डिप्लोमा करने के बाद भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। तीसरा जो है हाइट, आपको इस वैकेंसी को भरने के लिए हाइट, जो आपकी ऊंचाई लंबाई है शरीर का, वो कितना होना है। इसमें आप अपने स्क्रीन पे देखिए, जो मेल कैंडिडेट होते हैं उनका अलग ऊंचाई होना है, जो फीमेल कैंडिडेट होते हैं उनका अलग है। तो आइए हम देखते हैं। जो जनरल और अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 165 सेंटीमीटर ये नॉर्मल एक हाइट होता है जो व्यक्ति का होना चाहिए, तब इस फॉर्म को भर सकते हैं। कम से कम आप 165 सेंटीमीटर आपका हाइट होना है मेल कैंडिडेट का, और फीमेल कैंडिडेट का 155 सेंटीमीटर हाइट होना है। साथ ही सेकेंड में ओबीसी है, उस बराबर है 165 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर,
साथ ही SC कैटेगरी है जिनके लिए भी 165 सेंटीमीटर मेल के लिए हाइट है और फीमेल के लिए 155। बट जो शेड्यूल ट्राइब कास्ट होते हैं, जो ST होते हैं, उनके लिए 162.5 सेंटीमीटर होना, 162.5 सेंटीमीटर, और फीमेल कैंडिडेट के लिए 150 सेंटीमीटर 150 सेंटीमीटर हाइट होने से उनका सिलेक्शन होगा। साथ में अगर आप डोगरा गढ़वाल जाति से बिलोंग करते हैं उसमें भी रिलैक्सेशन मिलता है भारत सरकार के द्वारा इस वैकेंसी में। साथ ही आप जो चौथा पॉइंट है वो है आपका वज़न, आपका वेट कितना होना है। बहुत सारे लोग मेरे कमेंट में मैं ये क्वेश्चन देखा हूँ, पर्सनली भी मैसेज करके लोग ये पूछ रहे हैं क्या कब जो मेरा फिज़िकल टेस्ट होगा उस समय मेरा वज़न कितना होना चाहिए, मुझे वज़न में तो रिजेक्ट नहीं कर देगा। तो आप ये बात बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए कि वज़न जो है, वेट जो है, वो मेडिकल का विषय है। जब आप फिज़िकल टेस्ट देने जाएंगे, जो फिज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट देने जाएंगे, उस समय जो आपका वज़न किया जाएगा, सबसे पहले आपका हाइट लेगा, वेट लेगा, डॉक्यूमेंटेशन होगा, इतना चेस्ट मेजरमेंट होगा, यही वो फिज़िकल का पार्ट है। इसमें जो वेट लेगा बस वो डाटा लिखने हेतु लिया जाता है। बाकी आपको उस समय वेट में कभी कोई भी रिजेक्ट नहीं करेगा। आप बिल्कुल बेफिक्र हो के, अगर आपका वेट भी ज़्यादा है तो आप फिज़िकल में जाइए, लेकिन नॉर्मली उसको कम करने का कोशिश कीजिए। पाँचवा जो पॉइंट है वो छाती का माप, आपका जो चेस्ट मेजरमेंट है वो कितना होना चाहिए। तो आप अपने स्क्रीन पे देखिए, जो जनरल कैंडिडेट हैं, OBC हैं, SC हैं, उनके लिए जो कम से कम आपका 77 सेंटीमीटर होना है। और जब आप अपने चेस्ट को फुलाते एक्सपेंड करते हैं तो आपको कम से कम 5 सेंटीमीटर फुलाना है, 77 से 82 सेंटीमीटर करना है। अब आपके चेस्ट पे डिपेंड करता है कि आप ज़्यादा चेस्ट फुला सकते हैं या पहले से ही आपका 81 है, तो कम से कम आपको 5 सेंटीमीटर फुला के उस समय भर्ती के टाइम आपको दिखाना है। ये बहुत ही नॉर्मल है, कोई हार्ड काम नहीं है। इसमें आपको जब आप फिज़िकल के लिए आएंगे तो आपको चांस भी दिया जाता है। ज़रूरी नहीं कि आप एक बार नहीं फुला पाए तो आपको वापस भेज देगा, आपको तरीका बताएगा। और ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप ग्राउंड में जाए, अपने नज़दीकी जो दोस्त वगैरह तैयारी करते हैं वो कैसे चेस्ट फुलाते हैं वो सारा देखिए। और लड़कियों के लिए जो चेस्ट का मेजरमेंट है वो नहीं होता है, वो अप्लीकेबल नहीं है उनके लिए। जो सबसे लास्ट इसमें योग्यता मांगता है वो कंप्यूटर टाइपिंग। आपको कंप्यूटर टाइपिंग का जानकारी होना है। एक बात इसमें आपको बताने वाली जो इम्पोर्टेंट है कि कंप्यूटर का कोई सर्टिफिकेट CSF के द्वारा नहीं मांगा जाता है। ये नहीं कि आप कोई भी कंप्यूटर्स का कोर्स का सर्टिफिकेट दीजिएगा तभी आप फॉर्म को भर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस आपको इंग्लिश और हिंदी का टाइपिंग जानकारी होना चाहिए। इसमें भी आपका चॉइस रहता है कि आप इंग्लिश करना चाहते हैं तो आप इंग्लिश कीजिए, जिसमें आपको स्पीड 35 वर्ड प्रति मिनट का होना चाहिए। और जो अगर आप हिंदी का टाइपिंग सीखे, आप हिंदी का टाइपिंग करते हैं तो आप सिर्फ हिंदी को चॉइस कीजिए और उसमें 30 वर्ड प्रति मिनट का स्पीड चाहिए। और सभी लोग कंफ्यूज होते हैं क्या सर ये सॉफ्टवेयर पे होगा क्या वर्ड पे होगा, तो आप लोग MS वर्ड पे प्रैक्टिस कीजिए। इसका जो टाइपिंग होता है वो MS वर्ड पे होता है। साथ ही जो मेरा अगला वीडियो आएगा वो सिलेक्शन प्रोसेस का डिटेल्स पे आएगा, जिसमें पहला फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, रिटन एग्ज़ाम, टाइपिंग टेस्ट, फाइनल मेरिट, फिर मेडिकल टेस्ट, जो मेडिकल में फिर री मेडिकल ज्वाइनिंग लेटर। तो आप लोग ज़रूर देखें, नेक्स्ट वीडियो आपके लिए बहुत अच्छा है।